दोस्तों, आज हम सीखेंगे 16 एम्पेयर के पावर प्लग्स का कनेक्शन करना, जो कि बहुत आसान तरीके से किया जा सकता है। अब हम एक 2.5 mm का वायर का टुकड़ा लेते हैं, जो कि इस पावर प्लग में हम सॉकेट से स्विच की तरफ टाइट कर देते हैं। इस पावर प्लग में एक साइड एल, जो कि लाइन का सिंबल होता है, दूसरी तरफ एन, जो कि न्यूट्रल का सिंबल होता है, और ऊपर की तरफ ये जो सिंबल है वो अर्थ का सिंबल होता है। अब स्विच में इस छोटे तार का एक सिरा टाइट कर देते हैं और दूसरा सिरा लाइन वाले जो पॉइंट है उसमें टाइट कर देते हैं। मेन केबल में जो 3 वायर निकले हैं, रेड वायर जो कि फेस का होता है, ये नीला वायर जो है जो कि न्यूट्रल कहलाता है, और येलो वायर अर्थ वायर कहलाता है। इसे हम पावर प्लग में जोड़ देते हैं। अब इस केबल का जो रेड वायर है वो स्विच के दूसरे पॉइंट से जोड़ देते हैं, जो फेस वायर कहलाता है। अब ये न्यूट्रल वाला रेड वायर सॉकेट के दूसरे सिरे से जोड़ देते हैं। अब ये जो केबल का तीसरा वायर बचा है उसे सॉकेट के तीसरा जो पॉइंट होता है अर्थ वाला, उसके साथ जोड़ देते हैं। इस प्रकार हमारा पावर प्लग का जो कनेक्शन है वो कंप्लीट होता है, और इस बॉक्स को हम स्क्रू की सहायता से टाइट कर देते हैं। अब हम इस पावर प्लग को टेस्टर की सहायता से चेक करते हैं कि इसमें सप्लाई आ रही है कि नहीं। ये देखिए, इसमें बराबर सप्लाई आ रही है। अब मैं इसमें एक मोबाइल चार्जर लगाकर आपको मोबाइल चार्ज कर दिखाता हूँ कि यह ठीक से काम कर रहा है। देखिए, इस प्रकार हमारा मोबाइल ठीक से चार्ज होने लगा है। थैंक यू फ्रेंड वॉचिंग माय वीडियो। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड कमेंट्स।